例に来ました。例のラジューシュヘアドラッサーでバルーガヘッドマッサージします。こんな感じの店内です。कोई भी बता देगा, कोई टेंशन नहीं। वहाँ सीमेंट का दुकान है ना, कोना पे, उसी के पीछे है। और साबू रोड में, वहाँ साबू कला रोड में मार्केट के पीछे है। वहाँ वैक्सीन भी लेते हैं, पता है? हाँ, वैक्सीन भी वहाँ पर वहाँ वैक्सीन लेते हैं। कौन सा फिल्म? कौन सा जो है सरसों नवरत्न बजाज जामुन नवरत्न नहीं था। ठीक है। बेचारा तवार छोड़ के किसी दिन जाइए, कोई दिक्कत नहीं। जाइए अपनी जगह वाला बिल कर दीजिए, उसके क्या हमारा रेडी। पिछले साल सीजन के एंडिंग में भरा था, और फिर जाके लिया के बिल भर दिया। बिल आता नहीं है अपने से। नहीं आता नहीं। हाँ, अपना से जाना पड़ता है। नहीं क्या बोलते हैं इधर पे जो आदमी कुछ दिन के बाद मोबाइल सिस्टम हो जाएगा। नंबर दिख रहा था परसों। हाँ, नंबर दिख रहा था। हाँ, नंबर मेरा भी लिख करके ले गया 1-2 दिन पहले। मुझे थोड़ा समय जल्दी सर में कर दीजिए। अब ऐसे हो जाएगा, मोबाइल रिचार्ज नहीं कराते, ऐसे सिस्टम लगने वाला है। हाँ, फिर 3 महीना भी रहना, 3 महीना के बाद फिर देख के जमा कर देगा, तब घर जाएगा। फिर आगे कर लीजिए। नहीं 2 दिन ज्यादा नहीं किया इधर के बाद किया नहीं है। तो गए किधर? एक बार ज्यादा हो जाएगा तो टेंशन बढ़ जाएगा। हाँ? एक बार ज्यादा हो जाएगा टेंशन हो जाएगा। थोड़ा जमा होते रहेगा सब। हाँ, मुझे वो टेंशन है। मुझे 8,000 एक बार लाया मैंने फिर। वो दूसरा हमारे साथ नहीं था दुकान, नहीं वो बम्बू। हाँ, उसको 4,000 देना था, 4,000 हमारा, दोनों के बीच में चल रहा था। अच्छा फिर वो घर चला गया। जी। अब छोड़ो मसला। अब जो मकान दुकान जिसने लिया ना, हाँ। उसका उसने कनेक्शन उठाया हमारे तार से, हमारी बिना पूछी, हाँ, मीटर से बाहर। हाँ जी। रीडिंग वाले आदमी ने देख लिया, हाँ, उन्हें फोटो खींच लिया, तो बस में जुर्माना लगेगा। हाँ, अब उसको हमने, वो एक मैडम जान पहचान वाली थी। हाँ, हेलो, नहीं मैं कति टाइम में कर पागल गमत ना सुधार सर सह खल बोल पावर ना सुधार नबरी ना चे अकल पान अम टाइम मे कर सन गड़ित अदे ले दुआस पान सन गड़ित अब मुझे देखना है वो जुर्माना मत लगाया उन्होंने उसमें, इसलिए मुझे अब जरूरी जाना पड़ेगा। तो बोल दीजिए अलग मीटर लोकल लगा लेने का। 200 के मीटर मिलता है लोकल, उसे पता लगा कितना यूनिट जलाया है। मैं उससे कनेक्शन करा, अलग अलग किया उसने कनेक्शन। अब वो टेम्परेरी कर रहा था, मीटर से बाहर हमारे तार से उसने
कनेक्शन लिया था, जी। ऐसे ही उसने लिया था बाहर से बाहर से, उन्होंने देख लिया। वो नाजायज है। हाँ, हमने उसको बोला था अगर आएगा तो ये पकड़ेंगे हम कोई, हाँ फिर उसने ऐसे ही बात को रियलाइज समझा। पता नहीं अब उसने क्या छोड़ा इसको, फिर हमने जो किया था और मुझे वही देखना जाने, अगर लगाया होगा तो मैं हमको जो हम देखो ना उसको ये दे दो। हाँ जी, वो तो देना ही पड़ेगा, है ना, देना पड़ेगा। उसने भी बोला बिजली वो वाले है चाहे नहीं है, आपका मीटर से जब लिया है तो जुर्माना लगेगा, आप भरिएगा तो देना ही पड़ेगा उसने ना। भी बोला बिजली वाले ने भी बोला उसी को देना है। वैसे तो उसने दे ही डाला होगा, तो अब डाला को मुझे इसी बिल से पता चलेगा ना, मैंने डाला तो फिर नहीं वो बिल भरेगा, फिर लास्ट में भरेगा। अरे अरे दादा, खर्चा कहना कर रहा है। खर्चा करना चाहिए ना। इतनी चाहिए, वो मेरे को दे देना पैसा। गया था पत्थर साहब घूमने के लिए, वही पैसा दिया था, बोल रहा खर्चा नहीं हुआ, हाँ ये आपस रख लो। इसीलिए कहते हैं कि यहाँ पे जब हम लोग कमरे लिए थे तो उधर प्लम्बर बैठते हैं, वहाँ से बोले थे कि ये है ये लोग और एक दो आदमी है कनेक्शन, उसमें से कर लो। और भाई जो माथा पूरी कौन करने जाएगा, तार लाओ, अपना मीटर है ये, यहीं से खींचो। वो भी उठाता नहीं, इसको भी गाड़ी का काम कर रहा था। डालो कहते हैं तेरा बाइक को छोटा बस बोले छोटा छोटा फंस तो आया था ना, लॉकडाउन में चला गया था क्या, जो आपके मीटर से जो बगल में दुकान है वो आए थे ना। वो आया था, उसने मकान वाले को वापस दे दुकान वाले, उसने भी बोला भी किसी के लिए इम्तियाज भाई नहीं थे पड़ोसी हमारा, ये दुकान वाला पूरा अपने मीटर के रीडिंग भर करके गया, तब उन्हें पानी लिया दुकान। हाँ। हाँ। मकान मालिक को भी उसने कहा इसको क्लियर मकान मालिक भी बोला कि इसको क्लियर करके जाना मीटर को। उसको भी बोला हाँ उसको भी बोला इसको क्लियर करके जाना, बोला देगा तो दिया नहीं, बिल भी लाया मैंने, एक मैडम आती थी वहाँ, उसको बोला ऐसे बात को जाना है, उसने बेचारी नहीं भेजी, लाया
फिर दिया नहीं। तो अपने से जाकर निकलवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। खाली ये दिखाइएगा, शीशा पे दिखा दीजिएगा ना, वो खुद निकाल के दे देगा लोग। गूगल कह दे तेल पके दे 300 टका। वो बात नहीं है ना। हाँ बात ये है कि वो जो अरे जितना बिल है उतना भर देंगे और सर वो लेंगे। नहीं, फिर मैं वास्ते में भी रखवा सकता था, मुझे जाने की जरूरत। अब वो बीच में उसने उठाया ना कनेक्शन, वो दूसरे दुकान वाले ने, वही सिरदर्दी बन गई है। हाँ। अब मुझे वो देखा, उन्होंने जुर्माना लगाया। कौन जुर्माना भरिएगा तो उसे मांगिएगा। हाँ, वो तो 80 टका। देखना पड़ेगा। जो पहले वाला था वो दुकान छोड़ छाड़ के चला गया। हां ये कौन बहुत सा होची मतलब कोई भी परमनाथ का नहीं, परमनाथ का कोई भी पागड़ी आउट बात है यार 1200, 1500, 2000 के चलते दूसरे को परेशान में डाल देते हैं। नहीं जानते ये सलाइड काट दीजिए। काटूंगा तो वो मिटारवा उसको रूम वाला रूम वाला किसका लूज है, किसका लूज हो गया, इसने वो बड़ा वाला रेंज रखा हम टाइट करने के लिए। ठीक है, बैठिए बाहर, हम बुलाते हैं। मुझे भैया कहता है यह चीज दिया लगा दे, बताओ जाकर मीटर से भैया का मीटर में लाइट हो। बहुत और दीपक भाई क्या हाल है? बढ़िया ही होना चाहिए। दीपक भाई बोल रहे कुछ नहीं है लेकिन बढ़िया है।
और पीछे Wow, dancing. Oh, good. Feels good? Oh, yes. हेलो क्या कुछ नाय के मुने है नाय बना सब राश हम का ओपन नाय के मुने नाय जी गिंदांते मैं बस और करे पता काय करतात हा काय करतात बैठ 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 चाय पीना है ओ चाय लेके जाना भाग जाता है रबर रखा है नजर मार के भाग जाते हैं नहीं मैं तो पूछते जाता हूँ कितना चाय ये देखो कितने बन रही है चाय का रेट 15 रुपया हो गया है खाइए ओ राजेश भाई नहीं तब रहना तो वहाँ से ले आएगा 10 रुपये में तो जहाँ लिया होता स्पेशल वाला चाय है 15 रुपया का बहुत स्पेशल था चाय बाकी यहाँ पर एक बड़ा बड़ा बोला 15 रुपये खत्म